ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनसाध्य सख्यमृतं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनभीष्टं स्थापितं येन भूतले सर्वोपकदामयं ददातिसोपदान्तिकम् हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पति गोपेश गोपिकांत राधाकांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते देवी प्रणमामि हरि वंचाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुरेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद शिवदित गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 ॐ नमः भगवते वासुदेवाय भगवते वासुदेवाय ॐ नमः भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमः भगवते वासुदेवाय नमो भगवते वासुदेवाय जय श्री कृपा श्री गुरुदेव की जय हरे कृष्ण श्री श्री कृष्ण बलराम मंदिर इस्कॉन भुवनेश्वर तरफ आपण मान समस्त को स्वागत आज रही भगवान श्री कृष्ण गुण कीर्तन कथा कीर्तन क्लास रे एवं बहुत बहुत धन्यवाद मध्य जेहेतु आपण माने आपण समय को भगवान कर कथा कीर्तन रे एवं श्रवण रे एवं भगवान प्रीति विधान रे आपण समय को उपयोग करछन से बहुत बहुत धन्यवाद तेणु आज आम आलोचना करवा जे वास्तव में प्रीतिर पात्र किए प्रीतिर पात्र किए अर्थात आम क्या भल पाइवा दरकार भल पाइवार वस्तुटी कौन कहीं ना आमे समस्ते कहाकु आमे प्रीति करुछि बा भल पाउछि तेणु वास्तव रे प्रीति करिवार वस्तुटा कौन जिभली भावरे केना आमर स्वाभाविक नेचर होउछि बा प्रकृति होउछि आमे निश्चित कहाकु ना कहाकु आमे भल पाइवा ताको स्नेह करिवा प्रीति करिवा ये होचे आमर स्वाभाविक लक्षण प्रत्येक प्रत्येक जीवर केवल जो मनुष्य ता नुहे आम जब लक्ष्य कर प्रत्येक प्राणीर ये स्वभाव रही तेणु बास्तव आम क्या भल पाइवा दरकार किंतु आमे भल पाऊचे जमी गोटे उदाहरण दिहे साधारण जिते आम कौन सी ट्रेन में जाऊे साधारण उदाहरण दिहे जिते आम ट्रेन जाऊे वृंदावन जाऊे वृंदावन किसी भक्त आीक्षेत्र जो ट्रेन आसुछन्ति गोटे ट्रेन वृंदावन आसुछि गोटे ट्रेन पुरी जाऊँ वृंदावन किंतु बाटे भेट होउछि
ମିଳିତ ହଉଛି। ଏ ମିଳିତ ସମୟରେ ଯେତେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଷ୍ଟପେଜ୍ ରହୁଛି ସେଠି କିଛି ସମୟ ରହୁଛି, ଯେଉଁ ଷ୍ଟେସନ ରହୁଛି ସେ ସମୟରେ ଯାତ୍ରୀମାନେ ଏ ଟ୍ରେନ୍ରେ ଓହ୍ଲାଉଛନ୍ତି, ଆର ଟ୍ରେନ୍ ମଧ୍ୟ ଓହ୍ଲାଉଛନ୍ତି। ଅଳ୍ପ ସମୟ ଟ୍ରେନ୍ ସେଠି ରହୁଛି, ମାନେ କେଉଁ ଗୋଟା 3 ମିନିଟ୍ ରହୁଛି, କେଉଁଠି 5 ମିନିଟ୍ ରହୁଛି, ସ୍ପେଶାଲ ଷ୍ଟପେଜ୍ ହେଲେ 10 ମିନିଟ୍ ରହୁଛି। ସେ 10 ମିନିଟ୍ ବା 5 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସେ ଟ୍ରେନ୍ ଓହ୍ଲାଇଛନ୍ତି କିଛି ଯାତ୍ରୀ, ଏ ଟ୍ରେନ୍ ଓହ୍ଲାଇଛନ୍ତି କିଛି ଯାତ୍ରୀ, କିନ୍ତୁ ସେ ସ୍ୱଳ୍ପ ସମୟ ମଧ୍ୟରେ ତାଙ୍କର ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ମଧ୍ୟ ହେଉଛି। ସେ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ଏଭଳି ଭାବରେ ବଢ଼ିଯାଉଛି ଯେଉଁଟାକି ତାଙ୍କର ସ୍ନେହ ପ୍ରେମ ବନ୍ଧନ ହେଇଯାଉଛି, କିନ୍ତୁ 5 ମିନିଟ୍ ପରେ ପରେ ଟ୍ରେନ୍ ସାଇରନ୍ ବାଜୁଛି ଯେ ଟ୍ରେନ୍ଟା ଛାଡ଼ିବ। କିନ୍ତୁ ଏମାନେ ଏତେ କଥାରେ ମଜି ଯାଉଛନ୍ତି, ସେପଟେ ଟ୍ରେନ୍ ଛାଡ଼ିବା ବସିଲାଣି, ଧୀରେ ଧୀରେ ଗଡ଼ିଆକୁ ଚାଲିଲାଣି, କିନ୍ତୁ ତଥାପି ୟାଙ୍କର ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ୟାଙ୍କର ପ୍ରୀତି ଭାଙ୍ଗୁନି। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରେନ୍ ଅଧିକା ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ଚାଲୁଛି ସେତେବେଳେ ସେମାନେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ନିଜକୁ ଦୌଡ଼ୁଛନ୍ତି, ସେଠି ତାଙ୍କର ସେ ଯେଉଁ ପ୍ରୀତି ବନ୍ଧନଟା ଭାଙ୍ଗି ଯାଉଛି। ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ବନ୍ଧନ ଯେଉଁ କ୍ଷଣିକ ପାଇଁ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ବନ୍ଧନ ଥିଲା, ପ୍ରୀତି ଥିଲା ବା ସ୍ନେହ ଥିଲା, ପ୍ରେମ ଥିଲା, ସେ ଟ୍ରେନ୍ ଯେତେବେଳେ ଚାଲିଗଲା ସେଠି ତାଙ୍କର ସରିଗଲା ସେ। ତେଣୁ ଇଏ ହେଉଛି ଆମର ପ୍ରୀତିର ବାସ୍ତବତା, ଯେଉଁ ବସ୍ତୁ ଆମେ ଯେଉଁ ପ୍ରୀତି କରୁଛୁ, ଯାହା ତେଣୁ ସେ ପ୍ରୀତି ସେଇଠି ତା ଭଗ୍ନ ହେଇଯାଉଛି। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ରୀତି ବା ଏଇ ଯେଉଁ ସ୍ନେହ ବା ଭଲ ପାଇବା, ଇଏ ବାସ୍ତବରେ ସ୍ଥାୟୀ ନୁହେଁ ବା କ୍ଷଣସ୍ଥାୟୀ। ସେଥିପାଇଁ ଶ୍ରୀମଦ୍ ଭାଗବତଙ୍କୁ କହନ୍ତି 11 ସ୍କନ୍ଧରେ, ତତ୍ ଦୁସଙ୍ଗମୁତ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଶାଶୁ ସଜ୍ଜତେ ବୁଦ୍ଧିମାନ। ଯେଉଁମାନେ ବୁଦ୍ଧିମାନ ଲୋକ ସେମାନେ ଦୁଃସଙ୍ଗ ପରିତ୍ୟାଗ କରିକି ସାଧୁ ସଙ୍ଗ ସେମାନେ କରିବା ଦରକାର। କାହିଁକିନା ସାଧୁ ସଙ୍ଗ ହେଲେ କ'ଣ ହବ, ସନ୍ତ ଏତସ୍ୟ ଛିନ୍ଦନ୍ତି, କ'ଣ ଭାବ ସନ୍ତ ଏତସ୍ୟ ଛିନ୍ଦନ୍ତି ମନ ବ୍ୟାସ ସଙ୍ଗ ମୁକ୍ତି ଭିହି। ଅର୍ଥାତ୍ ସାଧୁଙ୍କ ସଙ୍ଗ କଲେ ଏବଂ ସାଧୁଙ୍କ ଠାରୁ ଯେଉଁ ବଚନ ଆମେ ଶୁଣିବା ବା ଯେଉଁ ତାଙ୍କର ଉପଦେଶ ଶ୍ରବଣ କରିବା, ସେ ଶ୍ରବଣ ଦ୍ୱାରା ଆମର କ'ଣ ହବ ନା, ଯେଉଁ ବଚନ ମାନସିକ ଯେଉଁ ଆମର ବିରୁଦ୍ଧ ଭାବ ବା ଆମର ମନରେ ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଦୁଃସଙ୍ଗ ସବୁ ବସି ରହିଛି, ସେଗୁଡ଼ା କ'ଣ ହୁଏ, ନଷ୍ଟ ହୁଏ। ସେଥିପାଇଁ ସନ୍ତ ଏତସ୍ୟ ଛିନ୍ନନ୍ତି, ଯେ ଆମେ ସାଧୁଙ୍କର ଯଦି ଆମେ ଶ୍ରବଣ କରିବା ଭଗବାନଙ୍କ କଥା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ, ଆମର ଦୁଃସଙ୍ଗ ଗୁଡ଼ାକ ଦୂରୀଭୂତ ହବ। ସେଥିପାଇଁ ଯେଉଁମାନେ ବୁଦ୍ଧିମାନ ବ୍ୟକ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ କହିଲେ ଶାଶୁ ସଜ୍ଜେତ ବୁଦ୍ଧିମାନ, ସେମାନେ ସାଧୁ ସଙ୍ଗ କରନ୍ତି। ଏ ସାଧୁ ସଙ୍ଗ କଲେ କ'ଣ ହବ ନା, ଆମେ ଆମର କାହାକୁ ଭଲ ପାଇବା ଉଚିତ ଆମେ ବୁଝିପାରିବା। ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ସାଧୁ ସଙ୍ଗ ନ କରିଛେ, ତାହେଲେ ଆମେ ଯଦି ତୀର୍ଥସ୍ଥାନ ବି ଯାଉଛେ, ବହୁତ ଆମେ ଧାମ ବି ଯାତ୍ରା କରୁଛେ, ଧାମରେ ବାସ ବି କରୁଛେ, ତାହେଲେ କିଛି ଲାଭ ନାହିଁ। ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଶ୍ରୀମଦ୍ ଭାଗବତ 10 ସ୍କନ୍ଧରେ କୁହାହଉଛି, ଯସ୍ୟାତ୍ମ ବୁଦ୍ଧି ହି ଉପେଣ ତ୍ରିଧାତୁକେ, ଯସ୍ୟାତ୍ମ ବୁଦ୍ଧି କୁପେଣ ତ୍ରିଧାତୁକେ, ମାନେ ବାତ ପିତ କଫ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଶରୀରକୁ ଯିଏ ଆତ୍ମା ବୋଲି ଭାବେ, ସ୍ୱଧି କଳତ୍ରାଦିଶୁ ଭୌମ ଇଜ୍ଜଧି। ଅର୍ଥାତ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଶରୀର ପ୍ରୀତି ପାଇଁ ବା ଶରୀର ସମ୍ବନ୍ଧୀ ଯେଉଁମାନେ ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ସ୍ତ୍ରୀ ପୁଅ ଝିଅ ଆତ୍ମୀୟ ସ୍ୱଜନ, ଏମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଆମେ ତାଙ୍କର ଆତ୍ମସ୍ୱଜନ ବୋଲି ମନେ କରୁ, ତା ମଧ୍ୟ ଭୁଲ ଧାରଣା। ଏବଂ କ'ଣ କହିଲେ, ଯତ୍ ତୀର୍ଥ ବୁଦ୍ଧି ଶରୀରରେ ନ କହିଛି ଜନେଷୁ ଅଭିଜ୍ଞସୁ ସ ଏବ ଗୋଖର। ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ତୀର୍ଥସ୍ଥାନକୁ ଯାତ୍ରା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ
यात्रा करी जदि सेठि समाने साधु संग न करुछंती एवं साधुंक थारु कथा सब न करुछंती ताले तां कोन कहौछि सेन कहौछि जनेषु अभिनस एव गोखर से जन से व्यक्ति से मूर्ख कौन कहौछि स एव गोखर से गाई गाभी किंबा गद्ध सहित सदृश केना गद्ध निकृष्ट जदि से पशु कि सब पशु से हूँ निकृष्ट गोखर अर्थात गद्ध तेणु जदि आम तीर्थस्थान जाऊे धाम बास करुचे कि साधु संग करूनी साधु संग ठारे भगवान कथा श्रवण करूनी ताल आम गद्ध सदृश समान कहीं साधु संग कले आमर ये मानसिक दुश्चिंता अच्छी से गुड़ाक धीरे धीरे कटिव किंतु क्यों साधु पाख आम जी दरकार कहीं बर्तमान समय अनेक साधु अच्छा तेणु आम साधु जाणी दरकार से रूप गोस्वामी कहते वास्तव में साधु किए बा आचार्य किए से बाचो बेगम मनसो बेगम बाचो बेगम मनसो क्रोध बेगम जुहा बेगम उदर उपस्थ बेगम एतान बेगम जो विशदते धीर सर्वम अपि हम पृथ्वी सशिष्यात अर्थात जो व्यक्ति बाचो बेगम अर्थात तार बाचक वाक्य को से नियंत्रण करतु संयत कर बाक शक्ति को संयत कर कहीं आमर प्रत्येक कथार शक्ति अच्छी कहार शक्ति आम जो भाया बेले बेले कह जाए जन को आम कि आघात करुचे से जो स्थान रे बाजिला से स्थान किसी क्षति हम कि दिन पर से परिपूर्ण हो खंडिया खाला थो से पूर्ण हो किंतु ये जो वाक्य बाण बाक्शक्ति जोड़ा भेद कर से पूरा अंतर भीतर को से प्रवेश कर जोड़ा कि सबुदिन से रही सेमती जदि आम साधु ठार आम श्रवण कर कौन श्रवण कर कृष्ण कथा आज साधु बागवेद अर्थात आम कह कहीं दु प्रकार कथा अच्छी जे साधारणत आम कौन कौचे ना भौतिक सांसर कथा सब सांसर कथा है कि बाक्शक्ति नष्ट से कहे बेले बेले कौन कहना मौन व्रत करा कह जाए जोटा कहते मौन से मैंने मौन सब साधु अच्छा से किसी कथा कहबेनि मौन मुनि सब किंतु आमर ये कृष्ण चेतन मौन अर्थ केवल कृष्ण कथा कह व्यत अन्य कथा ग्राम्य कथा कृष्ण कथा कहना या को कहा मुनि तेणु ये बाक्शक्ति को केवल भगवान कथा ही लगे जदि भगवान कथा न कह कौन कह सांसारिक कथा ये सांसारिक कथा कौन तुलना कराऊ ना या जमती बर्षा दिने बेंग सब रात बोबाती जो प्रबल वर्षा हुए वर्षा होने अंधकार ही रात सब बेंग सुड़ा सब बोबाती बेंग जो बोबाती किंतु से शब्द को शुणी की सर्प आसी ताकि पहुंचे भोजन करे अर्थात तार मृत्यु हुए ठीक से भली जो सांसारिक व्यक्ति जितने से भगवान कथा न कही कृष्ण कथा न कहीकि भगवान शब्द कथा न कही से जिते सांसारिक कथा ही केवल कहे ग्राम्य कथा कहे से कौन कह मृत्यु को आह्वान कर कहीं मृत्यु सर्वहरस्य जे मृत्यु सबकि हरण करनी आम जिते सब रखी जिते आम कह आम जिते पंडित जिते धनी जिते जहाँ ही मृत्यु हो गला तो सब शेष खाली से नुह मृत्यु हो गला भोजी भात कर महोत्सव करेंगे
ତେଣୁ କିଛି ଦିନ ପରେ ସେମାନେ ପୁଣି ଭୁଲିଯିବେ। ତେଣୁ ଇଏ ହେଉଛି ତୁମର ସାଂସାରିକ ଯୋଉ ସମ୍ମାନ ମାନ ସବୁ ସବୁ କିଛି। ତେଣୁକରି ଆମେ ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କ କଥା କହିବା ତାହେଲେ ଆମ ଜିହ୍ୱାଟା ସଂଯତ ହବ, କାହିଁକିନା ମୃତ୍ୟୁ ଆସିବନି। ଭଗବାନ କହିଛନ୍ତି, କାହିଁକିନା ଯମରାଜ କହିଛନ୍ତି, ଯମରାଜ ତାଙ୍କ ଯମଦୂତମାନଙ୍କୁ କହିଛନ୍ତି, ଯେଉଁଠାରେ ଭଗବାନ କଥା କୀର୍ତ୍ତନ ହେଉଛି, ଯେଉଁ ସାଧୁମାନେ ଭଗବାନଙ୍କ ଗୁଣ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଭଗବାନ ଭକ୍ତମାନେ ଭଗବାନଙ୍କର ଗୁଣ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଏରିଆକୁ ତୁମେ ବିଲକୁଲ ଯିବ ନା, କାହିଁକିନା ସେ ଯେତେବେଳେ ଅଜାମିଳ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ତାଙ୍କର ସେ ଅନୁଭୂତି ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ ସେ ମନା କରିଦେଇଛନ୍ତି। କାହିଁକିନା ତୁମେ କେବେ ହେଲେ ଯେଉଁଠି ଭଗବାନ ହରି କଥା ହେଉଛି, ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ କଥା ହେଉଛି, କୃଷ୍ଣ କଥା ହେଉଛି, ସେଠି ତୁମେ ଯିବ ନା। ଯଦି ଆମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର କଥା କହିବା ତାହେଲେ ଆମର ବାକ୍ ଶକ୍ତିଟା ସଂଯମ ହେଇଯିବ ଏବଂ ଆମର ମନ ମଧ୍ୟ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଆସୁଛି ଯେଉଁଟା ମନବେଗ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସବୁ ସମୟରେ କୃଷ୍ଣ କଥା ହିଁ କହିବା ଦରକାର। ସେଥି ମହାପୁର ଯାରେ ଦେଖ ତାରେ କହ କୃଷ୍ଣ ଉପଦେଶ, ଯିଏ ଯିଏ ଭକ୍ତ ସେ ସବୁ ସମୟରେ ଯାହାକୁ ଦେଖୁଛି ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ତାର ସକ୍ଷମ ଅନୁସାରେ, ତାର ଶକ୍ତି ସାମର୍ଥ୍ୟ ଅନୁସାରେ ସେ ଯାହା ଜାଣିଛି ଭଗବାନ ବିଷୟରେ, ତାର ଅନୁଭୂତି ଯାହା ଅଛି, ସେ ଅନ୍ୟକୁ ସେ କୃଷ୍ଣ କଥା କହିବ। ସେ ଯାହା ଶ୍ରବଣ କରିଛି, ଯାହା ସେ ଆଚରଣ କରିଛି, ଯାହା ଅନୁଭୂତି ଅଛି, ସେ ତାକୁ ସେ ଅନ୍ୟକୁ ପ୍ରଦାନ କରିବ। ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ, ତାର ବାକ୍ ଶକ୍ତିଟା ସଂଯମ ହେଇଯିବ। ଆମେ କ'ଣ ସକାଳୁ ଉଠିଲା କ୍ଷଣି ଅନେକ କଥା ସବୁ ବାଜେ କଥା ହଉଛି, କୃଷ୍ଣ କଥା ହଉନି, ଭଗବାନ ସମ୍ବନ୍ଧିତ କଥା ହଉନି। ତେଣୁ ଏହାଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହବ, ଆମର ଆୟୁଷ ମଧ୍ୟ ହାନି ହଉଛି, କାହିଁକିନା ମୃତ୍ୟୁ ଆମର ଆୟୁଷକୁ ହରଣ କରିନେଉଛି। ଯଦି ଆମେ କୃଷ୍ଣ କଥା କହିବା ତାହେଲେ ଆମର ଆୟୁଷ ବୃଦ୍ଧି ହବ। ତେଣୁ ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ଯିଏ, ଆମ ପ୍ରସଙ୍ଗ ହଉଛି ନା କ'ଣ, କୋଉ ସାଧୁଙ୍କର ଆମେ ସଙ୍ଗ କରିବା ଦରକାର, ଅର୍ଥାତ୍ କାହିଁକିନା ଆମ ପ୍ରୀତିଟା କେମିତି ବଢିବ କୃଷ୍ଣ ପ୍ରତି, ଯଦି ଆମେ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତଙ୍କର ସଙ୍ଗ ଲାଭ କରିବା, ଯିଏକି କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରୀତି କରୁଛନ୍ତି, ଯିଏ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି, ଆମେ ଯଦି ସେଇ ଭକ୍ତଙ୍କର ସଙ୍ଗ ଲାଭ କରିବା ତାହେଲେ ଆମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇପାରିବା, କାହିଁକିନା ସେ ଆମକୁ ସେ ରାସ୍ତା ଦେଖେଇବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କର ଉପଦେଶ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମକୁ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ କେମିତି ଭଲ ପାଇବା, ସେ ସେବା ମାଧ୍ୟମରେ କଥା ମାଧ୍ୟମରେ ଆମକୁ ସେ ସମ୍ବନ୍ଧ ସ୍ଥାପନ କରିବ କୃଷ୍ଣ ସହିତ। ଏବଂ କ'ଣ କହୁଛି, ଦ୍ୱିତୀୟରେ କହୁଛି ମନ ବେଗ, ଏ ମନ ହଉଛି ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ। ତେଣୁ ମନ ତ ନିଶ୍ଚିତ କିଛି ନା କିଛି ଚିନ୍ତା କରିବ, ତାର ଧର୍ମ ହଉଛି ସଂକଳ୍ପ ବିକଳ୍ପ, ପ୍ରତି ମୋମେଣ୍ଟରେ ପ୍ରତି କ୍ଷଣରେ ମନ ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ ଗ୍ରହଣ କରୁଛି, ତାକୁ ପୁଣି ରିଜେକ୍ଟ କରୁଛି। ହଁ, ଇଏ ହଉଛି ତାର ହଉଛି ସ୍ୱାଭାବିକ ଅସ୍ଥିର ଏବଂ ଚଞ୍ଚଳ, ତାକୁ ସଂଯମ କରିବା କେମିତି। ତେଣୁ ଚୈତନ୍ୟ ଚେତାମ୍ରେ କୃଷ୍ଣଦାସ କବିରାଜ ଗୋସ୍ୱାମୀ କହୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ସୂର୍ଯ୍ୟ ସମ ମାୟା ହେ ଅନ୍ଧକାର, ଯାହା କୃଷ୍ଣ ତାହା ନାହିଁ ମାୟାର ଅଧିକାର। କୃଷ୍ଣଦାସ କବିରାଜ କହୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ସୂର୍ଯ୍ୟ ସମ, ଯେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ସୂର୍ଯ୍ୟ ସହିତ ସମାନ, ଏବଂ ଯାହା ସୂର୍ଯ୍ୟ ତାହା ନାହିଁ ମାୟାର ଅନ୍ଧକାର, ଅର୍ଥାତ୍ କୃଷ୍ଣ ସୂର୍ଯ୍ୟ ସମ ମାୟା ହେ ଅନ୍ଧକାର, ଅର୍ଥାତ୍ ମାୟାଟା ହଉଛି ଅନ୍ଧକାର। ମାୟା ଅର୍ଥାତ୍ ଆମର ଯୋଉ ଚିନ୍ତା ସବୁ ରହିଛି, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଚିନ୍ତା, ମାୟିକ ଚିନ୍ତା ସବୁ, ସାଂସାରିକ ଚିନ୍ତା ଭରପୁର ହେଇଛି ଆମ ମନ ଭିତରେ, ଯଦି ଆମେ ସେଠି କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରବେଶ କରେଇବା, ଅର୍ଥାତ୍ କୃଷ୍ଣ ଯଦି ଆମର ହୃଦୟରେ ଉଦିତ ହେବେ, ପ୍ରକାଶ ପାଇବେ, ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ ନା, ଯାହା କୃଷ୍ଣ ତାହା ନାହିଁ ମାୟାର ଅଧିକାର। ଯଦି କୃଷ୍ଣ ଆମର ହୃଦୟରେ ପରିସ୍ଫୁଟ ହେବେ, ଉଦିତ ହେବେ, ତାହେଲେ ସେଠି ଆଉ ମାୟାର ଆଉ ସ୍ଥାନ ରହିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ସାଂସାରିକ କଥା, ସାଂସାରିକ ଚିନ୍ତା, ଦୁଶ୍ଚିନ୍ତା, ଅନର୍ଥ ସବୁ କିଛି ବିଲୋପ ହେଇଯିବ। ତେଣୁକରି ଆମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଆମ ମନରେ ରଖିବା ଦରକାର। କିନ୍ତୁ କୃଷ୍ଣ କ'ଣ ଆମେ ସହଜରେ ମନେ ରଖିପାରିବା, କାହିଁକିନା ଆମ ମନଟା କେତେ, ମାନେ 84 ଲକ୍ଷ ଜୀବଜନୀ ଆମେ ଘୁରି ଘୁରି ଆସି, 80 ଲକ୍ଷ ଘୁରି ଘୁରି ଆସି ପୁଣି 4 ଲକ୍ଷରେ ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ ପାଇଛେ, ସେଠି ପୁଣି ମଧ୍ୟ କେତେ ଏମିତି ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ ବିତେଇଥିବା,
किंतु केते भाई बंधु कुटुंब केते आसक्ति आमर रहिछि तो सहज रे कोन से मन रो चली जे से माने एबे परे दिने 2 घंटा न देखले आमर पुओ झियो को बा बापा मां को आमे संग से फोन लगे दउ छे हा ना नै तो मन रो कोन सब चली जीव जहा को आमे एते भलो पाउछे तांको स्थान को नाम कृष्ण बसे दे परिवार सहज नै तेणु कृष्ण प्रीतिर भूमिका रखिले जाई ही एमान को सब साइड रखा पड़ो तेणु साधु कहते शास्त्र कहते कृष्ण को प्रीतिर भूमिका रख आम बर्तमान जहाँ को भल पाऊे आम स्वामी को भल पाऊे आम कहे स्वामी ही सब कुछ मर जदि आम स्त्री को भल पाऊे आम स्त्री कहे सब ही भल जब पुत्र को भल पाऊे कहे पुत्र ही मोर सब कुछ जी जहाँ को भल पाऊे से कहते ये सब कुछ मर तेणु यही प्रीति वस्तु होचने ना किए कृष्ण तेणु से कृष्ण को जदि आम मन मध्य बसई पारिबा तांकु आम मन भितर आविर्भाव करे पारिबा ताहले धीरे धीरे कौन हम ना माया दूरे जीव कहना सूर्य उदय हला क्षण धीरे धीरे जमती रात्रि अंधकार चली जाऊ माया मध्य दुश्चिंता मध्य सब चल जाओ धीरे धीरे से आमको से भाया साधु संग करा पड़ो ताल आम मनरे कृष्ण को आम बसई पारा से शुद्ध साधु शुद्ध भक्त संगलाभ दरकार जो मैंने कि कृष्ण को तांकर हृदय मनरे धारण कर बसई प्रभाव रे संग फल जो तांकर भजन प्रभाव रे दर्शन मात्रे तुम्हार दर्शन गोविंद तुमर हृदय सदा गोविंद विश्राम अर्थात भगवान भक्त जन शुद्ध हृदय भगवान विश्राम कर दर्शन मात्र पवित्र ये तुम्हार गुण जो वैष्णव तांकर दर्शन मात्रे आमर हृदय पवित्र हो किंतु आम भाया वैष्णव दर्शन कले कि लाभ हवन बरम जिते आम पाप थो सब ट्रांसफर हो किंतु जो प्योर डिवोटी कहा शुद्ध भक्त संग दर्शन कला मात्रे तुम हृदय पवित्र हो संग कर शुद्ध भक्त साधु मनर कृष्ण कृष्ण को आम बसई पार से आम अन्य किसी न रखी मनरे कृष्ण को स्थान देवा दरकार से भगवान कहले मनमना भव मद्भक्त मज्जाजी माम नमस्कुरु जे मनरे मते बसा अर्थात प्रीति वस्तु हूँ कृष्ण जो प्रीतिर वस्तु प्रीति एकम्र प्रिय हेले कृष्ण तांकु आम मन रखा ताल कौन हम ना आम मायाटा को दूरीभूत कर कृष्ण आम मन रखिले से बारंबार आमको प्रयास करा पड़ो चेष्टा कर साधु संग करा पड़ो साधु श्रवण करा दरकार एवं सेवा करा दरकार ताल कृष्ण मनरे रही है। साधु जी की कृष्ण को निज मन 24 घंटा से अह निशी बला कृष्ण बलह बदने कि सपने कि जगण अह निशी बला कृष्ण बलह बदने मैंने शयने सपने जागरणे सब समय जी की कृष्ण चिंता ही कृष्ण को प्रीति विधान कर संग लाभ कले आमर मनरे कृष्ण धीरे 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 विराजमान कर सेतिपाई कहुचि बाचो बेग मन बेग एवं तापर कौन कह क्रोध बेगम मान आम आलोचना करचे जे को साधु सहित आम संग करिया दरकार जोद्वारा कि आम भगवान कृष्ण को भल पाई से शिक्षा लाभ करे कि क्रोध बेग को कंट्रोल कर क्या आमको जदि किए कि पदे कहीदे सांगे से आम क्रोधित हो जा क्रोध को बंद कहती साधारण जोगी माने मायावादी माने से चेष्टा समस्त काम क्रोध को संपूर्ण तुम्हें बंद कर दो यहाँ संपूर्ण बंद कर दे से कहते कि वास्तव में काम क्रोध जो सब जो अच्छी आम संपूर्ण के बंद कर गति को आम बदल दे पार
किंतु आम बंद कर यहाँ स्वाभाविक अच्छी यहाँ रही है किंतु से क्रोध को आम केमती आयत्त करवा से माने जोग साधना करी आयत्त करते किंतु परवर्ती मुहूर्त से क्रोध पुणी प्रकाशित हुए किंतु एठी महाप्रभु उपदेश दौंस जे क्रोध को तार कंट्रोल कर सहज उपाय हूँ तुणादपि सुनिचेन तोरिव सहिष्णुना जे आम जो तुण ठारो निज को हीन मन करवा कि भाव आसो केमती पी ना ये साधु संग जो साधु उच्चस्तर साधु तांकर संग लाभ फल शिक्षा लाभ तुणादपि सुनिचेन तोरिव सहिष्णुना ताहले आम कौन हम जब आम ये भाव रखा महाप्रभु कहला जे भक्त हम से तृण थारु निज को हीन मन कर तृण अर्थात घास जमी घास तले उठी कि देहरे आम चली जाऊ खाली आम नुह के पशु पक्षी कीट पतंग गाड़ी घोड़ा सब किसी चलिक जाऊपर कि किसी कहूनी जिते से चढ़ जा नई पड़ू कि गलापर पुणी से उठी पड़ी सेमती जो मैंने भक्त हे से भावटा रखा दरकार तुणादपि सुन तोर रिव सहिष्णु अर्थात वृक्ष भली सहवा दरकार जमती वृक्ष फूल दौची फल दौची छाई दौची एवं निज को समर्पित करठ पड़ी तात्वे से किसी कहूनी निर्विकार किसी कहू ना चुपचाप सब सही जाऊपाई आम जदि सहवा शिखा तमें क्रोध को आयत्त कर क्रोध को तो आयत्त कर किंतु लगे पड़ो क्या क्रोध को आम दाबिक रखिपरानी तेनाली कह क्रोध को आम जो मैंने अभक्त अर्थात जो मैंने भक्त निंदा करती भगवान निंदा करती द्वेष करती तांको प्रति आम व्यवहार करिया दरकार जदि आम शक्ति सामर्थ्य अच्छी जुक्ति रे हौ बा जे कोनसी प्रकार तांको परास्त करिया दरकार जेंति एटी उदाहरण दिया हौची जे अर्जुन अर्जुन प्रथम कोन कहले जे भगवान श्री कृष्ण कहले जे मु आउ युद्ध करबिनी काहे युद्ध करबे ना जे माने जते देखुछन समस्ते मोर होछनी आत्मीय स्वजन केना युद्ध युद्ध जदि करे बिना क्रोध रे युद्ध हबनी तेणु अर्जुन से कहला मु सब परित्याग कर जंगल को जाकि तपस्या करी भिक्षावृत्ति करी अर्थात अर्जुन भक्त स्वभाव शांत शिष्ट किंतु शांत शिष्ट हेल्ले युद्ध हो पार नहीं भगवान चाहते युद्ध करने कहीं बिना युद्ध रे देख ला भगवान प्रयास कर सब प्रकार प्रयास कर शांति प्रतिष्ठा करने देख ली सब मार्ग जो बंद हो गला देखले वर्तमान युद्ध ही एकमात्र विकल्प तेणुक से अर्जुन को कह युद्ध करने तुम्हें क्षत्रिय क्षत्रिय धर्म हूँ युद्ध करवा मनर हृदय क्रोध जाग्रत होपे से युद्ध कर जो क्रोध ये क्रोध अर्जुन निजपाई कर क्रोध भगवान इच्छा पूर्ति धर्म संस्थापन करने जगत शांति स्थापन करने जो क्रोध प्रकाश करा जाए हूँ जीव मान समाज मंगलकर आदाहरण जमी हनुमान जी जो क्रोध करते निजपे क्रोध करते प्रभु श्री राम को प्रति जो भक्ति जो भाव प्रेम से क्रोध करते रावण प्रति कहीं माता सीता से हरण कर तेणु जो माने दुराचारी अत्याचारी जो माने भगवान का विरुद्ध भक्त विद्वेषी से प्रति क्रोध आम प्रकाश करिया दरकार तेणुक जो माने भक्त हे क्रोध कंट्रोल कर चाहिए आयत्त कर चाहिए तो क्रोध को यह भाव में व्यवहार करपूर्ण क्रोध को तुम्हें बंद कर पार्वनि कि तुम क्रोध को भक्त विद्वेषी भगवान विद्वेषी लोक तुम्हें क्रोध को प्रकाश करी पारिबो भक्त उपरे तुम से क्रोध प्रकाश कल से तुम वैष्णव अपराध हो।
तेणु ये क्रोध को जो मैंने साधु मान जो महात्मा से मैंने केमती दमन करती ना महाप्रभुकर जो धारा तुणा दपी सुनिचे न तोर रिव सहिष्णु अमानिना मानना कीर्तन्य सदा हरे तेणु से भगवान नाम ग्रहण करती चौबीस घंटा हरे कृष्ण महामंत्र हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जितने महामंत्र कीर्तन करती तेणु तर नाम प्रभाव हृदयटा स्वच्छ निर्मल हुए और से तृणादपी भाव जाग्रत हुए तेणु कह जो शुद्ध नाम करेंगे से मृदय संपूर्ण निर्मल हो जाए तेणु तृणादपी भाव आसीज धीरे धीरे अटोमेटिक जेपर्यंत आम शुद्ध नाम नई आमर सब कामना बासना गुड़ा सब भरपूर हो कामना बासना तो क्रोध आसव निश्चित क्या से कामना पूर्ण हवनी बासना पूर्ण हवनी तेणु क्रोध आसव क्रोध आसने मुह आसव एभली आम बद्ध हो रही से आम ये महात्मा जो मैंने साधु जो मैंने निमस्वर साधु तर संगलाभ करवा दरकार जो मैंने कि क्रोध को मध्य जयलाभ कर क्रोध को भगवान विद्वेषी ये लगे जुहा बेग जुहा बेग क्या आम एक्चुअली जुहाटा जो बाक बेग कौच मान कह कथा आसुच्ची जुहार कार्य आज भोजन करिया एटा आम समस्त जानीचे आम भक्त हेले जदि आम फिस्ट मान जो मंदिर के अच्छी फिस्ट हो पनीर सब्जी ना तो कौन कहे आज भल हलानी ठकीदे भल किसी है से पनीर हवा दरकार आलु कौन कि पोट आलु पोट रसा हवा दरकार सुस्वादु हवा दरकार जिहा को तेणु ये जिहा को सन्तुष्ट करने विभिन्न सुस्वादु खाद्य आम भोजन करुचे तृप्ति देवाई तेणु कह जिहा को जिते आनंद प्रदान करवा से असुविधा पकेब कहीं या परे परे आसीज जुहा बेग उदर बेग उपस्त बेग एटा गोटे लाइन पूरा अच्छे जिहा उदर उपस्त तेणु आम जब जिहा को कंट्रोल करमर उदर भी कंट्रोल होस्त कंट्रोल हो क्या ये जुहा हूँ सबकि असुविधार कारण मन असुविधार कारण जुहा असुविधार पकाए जदि आम जुहा लालसारे जदि तामसिक भोजन करुचे तेल मसला आम भोजन करुचे एक रे आम शरीर क्षति द्वितीय मानसिक से चिंता रही आम तामसिक भोजन करमसिक चिंता करवा सात्विक भोजन कले आम कौन शरीर पक्ष हितकारक मन हितकारक से सब उत्कृष्ट उपाय हूँ साधारणत भी कह आम जो सात्विक आहार करवा शरीर उत्तम रहा संगे संगे मानसिक उत्तम रल स्वास्थ्य भल रही आम कह जिते तेल मसला बिना आम भगवान भोजन ग्रहण करिया उचित किंतु भक्ति विनोद ठाकुर कहते जे सर्वोत्कृष्ट जिहा को मान तुम कंट्रोल करिया उपाय हूँ कौन कह महाप्रसाद गोविंदे जो कह महाप्रसाद गोविंदे नाम ब्राह्मण वैष्णव सरपुण्य बताराज विश्वास नगजाते शरीर विद्याजाल जड़ेन्द्र तहिकाल जीव पिले विषय तार मध्य जीवाती लोभमय सुदूरमती जे ए जिहाटा हूँ लोभमय सुदूरमती जे जिहा को भोजन देवाई से विभिन्न उपाय करे सुस्वादिष्ट खाद्य खाया इच्छा करे जमती आम एभली कह जदि भगवान को मध्य रोष करके दौचे आम कह आज भगवान को पनीर दबा पकोड़ा दबा आलू पोटल रसा दबा किंतु आम चिंता करे आज भल के रोष भगवान कर भल पाइबा ये जो चिंता निज चिंता से जोड़ी ही जीव से तुम जिहा कंट्रोल हम कहीं तुम जिहा लालसापाई तुम से चिंता कर रोष कर
कंट्रोल हबनी से जीवाती लोभ सुदूरमती किंतु सेठी आमे चिंता करिया जे आमे भगवान पाई भोजन रुसे करचे भगवान को भोजन पाई ना तांकर प्रीति विधान पाई ए भाव रहया दरकार तो जे रुसे करचन रुसिया से माने भगवान कथा चिंता करिया तांको प्रीति विधान आमे एठे जो आलोचना करना आमे प्रीति रो वस्तु किए आमे जेमती आमो घर के आसुचे कुणिया आसुचे किंबा के गेस्ट आसुचंदी आमे सेतरा आमो खाइबा कथा चिंता करूना आमे कोन चिंता करचे ना जे गेस्ट आसीबे जे अतिथि आसीबे आमे तांको उत्तम भोजन तांको प्रदान करिया ए जो चिंता ठीक से भली आमे जदि आमे भगवान कर प्रीति विधान पई आमे रुसे करिबा आ से चिंताधारा अर्पण करिया भगवान भोग लगेबा आ से प्रसाद को जे देवा कहला कहला कृष्ण बड़ दयामय करिबारे जिहा जय सो प्रसाद अन्न दिल भाई सही अन्न अमृत को राधा कृष्ण गुण गा प्रेमे डाक श्री चैतन्य नेता जदि भगवान को अर्पण कर दो आमे से वस्तु ताले से कौन है महाप्रसाद प्रसाद प्रसाद अर्थ अन्य नाम कौन से साक्षात दर्शन साक्षात प्रभु दर्शन प्रसाद अर्थात कृपा जे भगवान कृपा टा को आम प्राप्त हो कहीं ना भगवान हूँ सच्चिदानंद विग्रह सचिद आनंदमय दिव्य किंतु जिते से भोग को ग्रहण कर दिव्य हो जाती श्रीक्षेत्र कौन जो महाप्रसाद बाहर से हूँ आम कौन कह अन्न प्रसाद आभड़ा अन्न कह गए निर्माल्य कह मान से दिव्य से केवल मलिन हबनी अपवित्र हबनी सब बड़े से पवित्र से महाप्रभु जो नहीं सन भट्टाचार्य महाप्रभु महाप्रभु नहीं सरण भट्टाचार्य को दे महाप्रसाद जिते सरण भट्टाचार्य शयन करते महाप्रभु नहीं महाप्रसाद दे सरण भट्टाचार्य शोकि सांगे सांगे उठी से महाप्रसाद को ग्रहण कले महाप्रभु पचारे तुम्हें मुह धोईनि किसी नहीं कि भोजन करदे सरण भट्टाचार्य कह प्राप्त प्राप्तण भुंजते मान पाइला क्षण तुम्हें भोजन कर जो महाप्रसाद को पाइला क्षण सांगे सांगे भोजन कर दोसा भव ना कहीं से हूँ दिव्य वस्तु कहीं भगवान जोड़ा ग्रहण कर भगवान दिव्य से प्रसाद दिव्य तेणु जीहेतु अर्पण कराईगला तेणुक से दिव्य होगा तेणु जो आम दिव्य वस्तु ग्रहण करुचे आम कौन हूँ ना मन शरीर सब ये कहना कृष्ण बड़ दयामय कर तेणु आम कृष्ण प्रसाद पाइबा गोटे हाथ टेकी ना कौन कृष्ण बड़ दयामय कर स्वप्रसाद अन्न दिल भाई अर्थात भगवान कृपा कर महाप्रसाद आमको दौरान कौन करिया पाई ना आम जिहा को जय करिया पाई एठी भावी जे जिहा को कंट्रोल करिया केमते कंट्रोल करिया साधारण जदि आम भगवान को अर्पण करिया अभ्यास करिया जेतले भी आम किसी खाया को इच्छा होची प्रसाद पाए किसी भोजन करिया इच्छा होची सेतले आम भगवान को अर्पण करिया दरकार जदि ए अभ्यास ता आम करिया प्रति समय रे प्रति क्षेत्र रे ताहले आमे बाहरे जो भोजन करुचे इच्छा हबनी से सब प्रत्येक मुहूर्त आम जहाँ भी रोसे करुचे जहाँ भी आम प्राप्त होचे फल हो जहाँ भी हूँ भगवान को प्रथम अर्पण कर भोजन करवा दरकार जब ये अभ्यास रहीबे ना कौन आम जुआड़े भी जीवा जेको समय जे आम खाइबा इच्छा हबनी बाहर आम सब चेष्टा कर भगवान को अर्पण नक भोजन करी कमी से आम कृष्ण को अर्पण कले कौन हम ना सी जो भोजन पाइबना कह अन्नामृत कहीं अन्नामृत कहला जे भगवान जेहेतु ग्रहण करमृत जहाँ को पान कले जहाँ को भोजन कले आमर आमृत नुहे अर्थात आम चिन्मय वस्तु ग्रहण कर चेतना मन सबकि चिन्मय जदि आम से कौन कृष्ण चेतनाशील अर्थात आम चेतना शुद्ध हम भगवान को भजन कर
अर्थात आम कृष्ण को आम प्रीति वस्तु हिसाब से रखी पार से कह जो मैंने जिहा बेग को ये भाव से कंटल महाप्रसाद भोजन करती ताले तांकर जिहाटा शक्त प्रकृत भाव में कंट्रोल हो जाए अधीनस्थ हो जाए कहीं से बाहर भोजन करने इच्छा करें कह जो आमर जिहा कंट्रोल हो जाए ऑटोमेटिक उदर कंट्रोल हो जाए कहीं जदि भोजन न कले मैं देखिए बेले बेले आम जब अधिक भोजन करुचे जदि आम तामसिक हो पनीर सब्जी खाई दीचे आलु पटल रसा दूरिया खाई दीचे पूरा फुल कर देखियो से आम बहुत विभिन्न चिंता दुश्चिंता आसुची आलस्य आसुची विभिन्न प्रकार आसुची किंतु से जदि प्रसाद सात्विक आहार करेंगे मानने साधा प्लेन भोजन करेंगे जी आवश्यक तेणु कहुचे जे आम 50% भोजन करवा पेटर आम जी जगह अच्छे 50 भाग आम भोजन करवा दरकार आ 25 भाग आम पानी पीवा दरकार आ 25 भाग खाली रखा दरकार जदि ये आम भोजन करवामर शरीरटा आम उदर टा ठीक रलस्य आसवन कौन सी दुश्चिंता आसवन एवं कृष्ण भजन करने आमको सहज हे किंतु जदि आम ता नक आकंठ भोजन करदे कौन हवाना अलस्वामी आसव निद्रा आसव आ दुश्चिंता आस भोजन हेनी कि कम करने इच्छा हम खाली शोवा को इच्छा हम से भोजन उदर उदर जब कंट्रोल से उदर हूँ महाप्रसाद भोजन करेंगे नियम अनुसार आप उदर कंट्रोल हो उदर लिंक रही क्या सहित उपस्थ सहित जनेन्द्रिय सहित कहीं जदि आम तामसिक भोजन कर अत्यधिक भोजन करवा आमर जनेन्द्रिय मध्य उत्तेजित हो जदि आम पनीर खाइबा पकोड़ा खाइबा रसा खाइबा मीठा खाइबा ये सब हेल्ले कौन हाँ आमर बॉडी को आम उत्तेजित कर तेणु जदि आम सात्विक आहार महाप्रसाद जी आवश्यक जन बचा कह जे बचापी जी आवश्यक भोजन से दरकार ताकि अधिक कर सब असुविधा आमर बाच बेग उदर बेग उपस्थ बेग आम कंट्रोल करानी जहाँ शास्त्र कौन जदि तुम महाप्रसाद पाइब कि तुम जी अत्यधिक आहार कर असुविधा अच्छे जो मैंने साधु से मैंने देखिए खाद्य कंट्रोल करती मान अधिक मिलीगला आज पनीर सब्जी तो है पूरा तंटी पर्यटन खाई ना ताद्वारा कौन हम तुम सब जाम हो आम जब बाह्य दृष्टि भी देखा क्या आम मेसीन रोटे कैपासीटी अच्छी डाइजेसन करने ताद आम ओभरलोड करदे कौन हम से मेसीन जाम हो घूर पार्बन से डाइजेसन कर ऑटोमेटिक सब ये आमर सहज उपाय हूँ सब आम भगवान को अर्पण करोजन करवामर उदर मध्य कंट्रोल जदि उदर कंट्रोल हो जाए कौन हाँ आमर उपस्थ मध्य जनेन्द्र मध्य कंट्रोल हो तेनाली जो मैंने साधु जो मैंने ये कह गृहस्थ नुह कि ब्रह्मचारी समस्त क्या गृहस्थ ब्रह्मचारी सन्यासी बानप्रस्थी समस्त क्या कह जनेन्द्र को कंट्रोल करने क्या कह कहीं जो मैंने जनेन्द्र को कंट्रोल करें कहीं जो आम ब्रह्मचारी रोचे ब्रह्मचारी गृहस्थ गृहस्थ पर बानप्रस्थी सन्यास से ये ब्रह्मचारी आश्रम शिक्षा दूचे कि भाव तुम्हें या कंट्रोल कर जदि जड़े कर किसी रिलैक्सेशन दूचे से बहुत करें तार पुत्र सतान मान से पुत्र पुणी कहना से कृष्ण भक्त जीए कि भगवान भजन कर से संतान उत्पादन कर जदि तुम्हें पुत्र को कृष्ण भक्ति प्रदान कर कृष्ण भक्त करना तुम्हें पिता हाँपी माता हाँपी योग्य नुह सतान उत्पादन करने कथा तो अलग कथा तेणु केवल से तेणु कहीं गृहस्थ मान कह कूर्पण ब्रह्मचारी कहुच्छे से ब्रह्मचारी कहुच्छे जदि से
शास्त्र विधि अनुसार से माने तांकर संतान जन्म करंती एवं नियम को पालन करंती ताले तांकु मध्ये पूर्वण ब्रह्मचर्य कहाजीव एवं से माने पुनी तापरे वानप्रस्थी वानप्रस्थ संन्यास मध्ये नहीं पारिबे 50 वर्ष गृह त्याग करी किन पोतरा के 50 वर्ष गृह त्याग करती से कोजन मल्ला परे मु गृह त्याग करी जतळे जीवे स्वर्ग द्वार सतळे मोर गृह त्याग ता पूर्वरु नहीं तेणु ब्रह्मचारी सन्यासी वानप्रस्थी समस्ते तांकर जनर संपूर्ण कंट्रोल करे किन गृहस्थ को रिलैक्सन एथि पै दिया जे केवल यदि से कंट्रोल करि पारुनी ताले से कृष्णकर संतान अर्थात कृष्ण भक्त संतान उत्पन्न करे रिलैक्सेशन दिया होछि तेणु एभली भाव से यदि से माने कृष्ण चेतनशील होइते वास्तव रे ताले से माने मध्ये कंट्रोल करि परबे कैना कृष्ण का प्रीति विधान से सब किछि करे तेणु कर धीरे धीरे से ऑटोमेटिक कंट्रोल हो जो यदि से माने वास्तव रे साधु संग करते शुद्ध भक्त करे तांकर नियम अनुसार तांकर गाइडेंस अनुसार कार्य करिवे ताले से मध्ये करि परे सेति पई हम रहिछि ब्रह्मचारी गृहस्थ वानर सन्यास ए जो सन्यास कथा कहा होछि साधारणतः आम स्वामी कहचे गोस्वामी कहचे जो माने ई जनेन्द्र उदर तांकर जो करि मन बेग क्रोध बेग जुहा बेग उदय उदर बेग जनेन्द्र बेग ई छटा बेग को जो माने कंट्रोल करथवे से मान को स्वामी कह अर्थात से माने ई जो छटा इंद्र रहिले एमानकर ऊपर से स्वामी गोस्वामी अर्थ मान गो अर्थात होचे इंद्रिय आ स्वामी अर्थ जो प्रभु ई छटा इंद्रिय ऊपर जे माने प्रभु जे कंट्रोल करचंती से मानु गोस्वामी कह स्वामी कह पदवी दिया अर्थात सन्यासी मान जो सन्यासी माने ई छटा जिन कंट्रोल करी नहांती से माने केवल तथा कथित सन्यासी बा स्वामी के रही जिवे किंतु तांकर संग कले किसी फल मिलिबनि एठी जे आमे आलोचना करचे ई छटा जिन जो माने नियंत्रण करथिबे एवं कृष्ण को केन्द्र करथिबे जे कृष्ण होचनि प्रीतिर वस्तु आमे तांको प्रीति करिया दरकार तांको आमे केन्द्र करिया दरकार कृष्ण भल पाया दरकार एवं कृष्ण होचनि सबु किछि कृष्ण पई कार्य करिया कृष्ण पई सबु किछि करा ताहाले जे से जानियो जे से शुद्ध भक्त बा से होचनि असल साधु तांकर संग लाभ पले कण आमे से गुण गुण मध्ये आमे प्राप्त होवा एवं कृष्ण को आमे प्रीति भूमि रे रखि परिवा कैना जदि से भली साधु आमे प्राप्त न होवा ताहाले कण ना आमे अन्य किछि वस्तु आमे प्रीति भूमिका रे रखिया जदि अन्य कहा का प्रीति भूमिका रखु जे ताहाले हमर सब ए जो गुण गुडाक के भेले हम प्राप्त हे परिवानि जणु को आमे कृष्ण को प्रीति भूमिका रे रखिया पडियो कृष्ण होचने मूल सेते प्रभुपाद कहचने जे जतले आश्रम अछि आश्रम रे कृष्ण जो मंदिर विग्रह अछि से होचने ब्रह्मचारी सन्यासी वानप्रस्थ पय होचि सब किछि एवं जे गृहस्थ अछि घरे समान कृष्ण को विग्रह स्थापन बा फटो रखि समान तांको केन्द्र करबे जे भगवान कृष्ण होचने सब किछि तांको पय सपरिवार सब किछि करे चाकरी कर बिजनेस कर चाष कर जहां भी कर जे कृष्ण को प्रीति विधान पय हम सब कार्य करछु तो सेठी कोन से फीलिंग्स रहिवा नै दरकार नै जे जे मो स्त्री होछ मोर दासी झियो होछ मोर चाही दासी से मान मते सेवा करिए स्वामी बापा या चाहेबा उचित नै सेठी समस्त एकरा कहछ वैष्णव फैमिली परिवार जे सेठी समस्त वैष्णव समस्त जडा के तुमर गोटे फैमिली रा गोटे साधु संग हे जाउछि परिवारटा जेहेतु कृष्ण हेडी केन्द्र हले आमे हेले तांकर सेवक समस्ते तेणु आमर काम होछि कृष्ण प्रीति विधान करिया तांक पई आमे काम करिया सेवा करिया ताले ए उद्देश्य रे रहिले आम परिवार मध्य आनंद उत्साह सब रहिबो कने समस्त कृष्ण पई काम करले ना सेवा करले तेणु निज पई जदि करिवो ताले सेठी सब असुविधा आसी पहुँचिबो तमे डिमांड कर स्त्री कहब जे मोर मोर रोसई कर मोर कपड़ा सफा कर मोर गोड़ घस मोर या कर से कर से विरक्त हम झील को सिया कह पु को सिया कह सिया हम तेणु जदि आम कृष्ण केन्द्र करवा कृष्ण पाई समस्त सेवार लग जाए कौन से असुविधा रही से आम कृष्ण प्रीति भूमिका रखा दरकार ना पु को ना झील को ना स्वामी को ना स्त्री को कह प्रीतिर भूमिका रही मुख्य भूमिका किए ना कृष्ण रही है से पर शांति श्रृंखला समृद्धि सबकि आम प्राप्त हो पार जेहेतु आम कृष्ण को आम प्रीति भूमिका रखुना आमर केन्द्र रखुना
ସେଥିପାଇଁ ପରିବାର ସବୁ ପରିବାର ହଉ ବା ଆଶ୍ରମ ହଉ ସବୁଠି ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି କୃଷ୍ଣ ପ୍ରୀତିଭୂମି ରଖୁନି ତାର ସବୁକିଛି ଅସୁବିଧା ହବ। ସେ ଯେତେ ପ୍ରୟାସ କଲେ ମଧ୍ୟ କିଛି ହବନି, ସବୁ ବିଫଳ ହବ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ମୂଳ ଜିନିଷକୁ ନ ଧରିଛି। କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଯଦି ନ ଧରିଛି ତାହେଲେ ସେ କେନ୍ଦ୍ର ନ କରିଛନ୍ତି ତାହେଲେ କିଛି ହବନି। କାହିଁକିନା ବେଳେବେଳେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଠି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମେ ନାଁକୁ କହୁଛୁ କୃଷ୍ଣ, କିନ୍ତୁ କୃଷ୍ଣ ପାଇଁ ଆମେ କିଛି କରୁନି। ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ପାଇଁ କରିବା ପାଇଁ କୁହାହଉଛି ମାନେ ସେତେବେଳେ ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଆଳ ଦେଖିକି ଆମେ ଦୂରେଇ ଯାଉଛୁ, କିନ୍ତୁ ଆମେ କହୁଛୁ ମହାନ ଭକ୍ତ ଆମେ କୃଷ୍ଣ ପାଇଁ ସବୁ କିଛି କରୁଛୁ କିନ୍ତୁ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ଫିଲ୍ଡରେ କିଛି ନାହିଁ। ତେଣୁ ସେଠି ଶାନ୍ତି ଆପଣ ମନରେ ନା ପରିବାରରେ ନା ସମାଜ ନା କେଉଁଠି ମିଳିବନି। ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରୀତିଭୂମିରେ ରଖିବା ପଡ଼ିବ। ଯଦି କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରୀତିଭୂମି ଆମେ ରଖିପାରିବା ତାହେଲେ ପରିବାର ସମାଜରେ ସବୁକିଛି ଶାନ୍ତି ହେବା ସମ୍ଭବ। ନହେଲେ ଶାନ୍ତି ନାହିଁ କି ସମୃଦ୍ଧି ନାହିଁ କି ଆନନ୍ଦ ନାହିଁ କିଛି ମିଳିବନି। ସେଥିପାଇଁ ଯେଉଁ ସାଧୁମାନେ ପ୍ରୀତିଭୂମିରେ ରିହନ୍ତି, ଯେମିତି ଆମେ ଦେଖିବା ରୂପ ଗୋସ୍ୱାମୀ ହଉ ସନାତନ ଗୋସ୍ୱାମୀ ବା ଜୀବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ରଘୁନାଥ ଭଟ୍ଟ ଗୋସ୍ୱାମୀ ରଘୁନାଥ ଗୋସ୍ୱାମୀ ଏମାନେ କାହାକୁ କୃଷ୍ଣ ପ୍ରୀତିଭୂମି ରଖିଥିଲେ। ତେଣୁ କରି ସେମାନେ ବଡ଼ ବଡ଼ ତାଙ୍କର ସାମ୍ରାଜ୍ୟ ବଡ଼ ବଡ଼ ପଦବୀ ତ୍ୟାଗ କରିକି ସେମାନେ ଆସିପାରିଲେ। କାହିଁକିନା ରୂପ ଗୋସ୍ୱାମୀ ସନାତନ ଗୋସ୍ୱାମୀ ସେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଥିଲେ, ଅର୍ଥମନ୍ତ୍ରୀ ଥିଲେ ନବାଭୂଷଣ ସାହା ପାଖରେ, ତାକୁ ପରିତ୍ୟାଗ କଲେ କେମିତି? ନା କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ସେମାନେ କେନ୍ଦ୍ର କଲେ ଯେ କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ପ୍ରୀତିର ବସ୍ତୁ, ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇବା ଦରକାର। ଆମେ ଯେଉଁ ରାଜା ନବାଭୂଷଣଙ୍କୁ ଭଲ ପାଉଛୁ, ତାଙ୍କ ଅର୍ଥକୁ ଭଲ ପାଉଛୁ, ତାଙ୍କ ରାଜ୍ୟକୁ ଭଲ ପାଉଛୁ, ପଦବୀ ଭଲ ପାଉଛୁ, ତାହା ଆମକୁ କ'ଣ ଦବ? ସେ କେବଳ ଦଉଛି କ'ଣ ନା ଆମକୁ ପୀଡ଼ା ଦଉଛି, ଦୁଃଖ ଦଉଛି, କ୍ଲେସ ଦଉଛି। ଆମେ 24 ଘଣ୍ଟା ଚିନ୍ତା କରୁଛେ କେମିତି ସେ ଦେଶକୁ ଜୟ କରିବା, ସେମାନଙ୍କୁ ମାରିବା, ୟାକୁ କରିବା, ଇଏ କରିବା, ସେ କରିବା, ଯୁଦ୍ଧ କରିବା, ଏଇ ଚିନ୍ତା। କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ବାସ୍ତବରେ ଆନନ୍ଦ ହବନି? ତମେ ରାଜ୍ୟ ଜୟ କରିପାର, ଅର୍ଥ ରୋଜଗାର କରିପାର, କିନ୍ତୁ ଏହା ତମକୁ ଆନନ୍ଦ ହବନି ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରୀତି ଭୂମିକାରେ ନ ରଖିଛ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସବୁର କେନ୍ଦ୍ରକୁ କୃଷ୍ଣକୁ ରଖିବା ପଡ଼ିବ କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁରେ, ତାହେଲେ ଯାଇ ଆମର ସବୁକିଛି ସମ୍ଭବ ହବ। ଆଉ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିକି ତମେ ଯେତେ ଯାହା କର କିଛି ଲାଭ ହବନି। କିନ୍ତୁ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ଏଇଟା ହେବା ବହୁତ ଦରକାର। କାରଣ ଆମେ ସମସ୍ତେ କହୁଛୁ ଯେ ହଁ ଆମେ କୃଷ୍ଣ ଭଜନ କରୁଛୁ, କୃଷ୍ଣ ଆମେ ଭକ୍ତ, କୃଷ୍ଣ ସେବା କରୁଛୁ, କିନ୍ତୁ ଅସଲ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ସେବା ଆସିବ ସେତେବେଳେ କେହି ନଥିବେ ପାଖରେ, ଖୋଜିଲା ପଛକୁ ଆଗକୁ ଅନେଇଲା ବେଳକୁ କେହି ନଥିବେ, ଗୋଟେ ନଥିବେ କି, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଆବଶ୍ୟକ ନଥିବ ସେତେବେଳେ ଆସିକି ପୁରା ବେଢ଼ିଯିବେ, ପ୍ରଭୁ ଆମେ ଟିକେ ସେବା କରିବୁ, ଆମେ ଟିକେ ସେବା କରିବୁ। ଆରେ ସେବା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ନାହିଁ, ସେବା କରିବ କ'ଣ? ଯେତେବେଳେ ସେବା ଦରକାର ସେତେବେଳେ କେହି ନଥିବେ। ତେଣୁକରି ଆମେ ବାସ୍ତବବାଦୀ ହେବା ଦରକାର। ଯଦି ବାସ୍ତବବାଦୀ ହେବା ତାହେଲେ ଆମେ ପ୍ରୀତିଭୂମି କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ରଖିପାରିବା, ଜୀବନରେ ଆନନ୍ଦ ଏବଂ ଉତ୍ସାହ ସବୁକିଛି ପ୍ରାପ୍ତ ହେବା, ନହେଲେ କିଛି ମିଳିବନି। କେହି କିଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଦେଇପାରିବେ ନାହିଁ, ଖୁସି ଦେଇପାରିବେ, କିଛି ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଦେଇପାରିବେ, କିଛି କରିପାରିବେନି। କେବଳ ଏକମାତ୍ର କୃଷ୍ଣ, ଯିଏ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରୀତିଭୂମି ରଖିଲା ସେ ହିଁ ଜୀବନରେ ଶାନ୍ତି ପାଇବ, ଆନନ୍ଦ ପାଇବ, ସବୁକିଛି ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ, ନହେଲେ କିଛି ମିଳିବନି। ହରେ କୃଷ୍ଣ ଜୟ ଶ୍ରୀ ପ୍ରଭୁପାଦ କି ସମ୍ବେଦ ଭକ୍ତ ବୃନ୍ଦ କି। ଯାହାର କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି ତାହେଲେ କରିପାରିବେ। ହରେ କୃଷ୍ଣ ଜୟ ଶ୍ରୀ ପ୍ରଭୁପାଦ କି ଜୟ ଶ୍ରୀ ଗୁରୁଦେବ କି ଜୟ ସମ୍ବିତ ଜୟ ହରି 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 ହରି।